अगर खांसी 3 दिन से ज़्यादा हो रही है तो ये देसी नुस्खा ज़रूर ट्राई करो। पहले 1 चम्मच अदरक का रस लो, इसमें 1 चम्मच शहद मिला दो। ये मिक्सचर दिन में 2 बार लेना है। फिर रात को सोने से पहले तुलसी और कली मिर्च का काढ़ा बनाओ। ये न सिर्फ बलगम और इन्फेक्शन को कम करेगा, बल्कि खांसी और गला दर्द में भी राहत देगा। और हाँ, हल्दी वाला गर्म दूध मत भूलना, ये इम्यूनिटी को बूस्ट करने में मदद करेगा। इन सब टिप्स को अपने रूटीन में शामिल करो, खुद को बेहतर महसूस करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आज ही इन नुस्खों को अपनाओ और खुद को स्वस्थ रखो। और टिप्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।